ये पीसी भी है, इसका शॉर्ट सर्किट हो चुका है, ये दिख नहीं रहा है अभी। एसी का है, विंडो एसी का है, शॉर्ट सर्किट हो चुका है, जिसको रिपेयरिंग करेंगे हम, निकाल के देखेंगे। इसका कंप्रेसर का सारा कनेक्शन काट रखे हैं हम लोग, कंप्रेसर का पूरा। अभी फिर से इसको हम लोग लगाएंगे।